नमस्कार, मैं हूं सुमित आज़ाद और आप देख रहे हैं ग्लोबी न्यूज़। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है क्योंकि इस वीडियो में डॉक्टर लियो रिवेलो जी आपकी पेट से संबंधित सभी समस्याओं का एकदम कुदरती इलाज बता रहे हैं। यदि आपको आज के बाद कभी पेट में दर्द या गैस की प्रॉब्लम या ब्लॉटिंग किसी भी तरह की कोई दिक्कत होगी ही नहीं या हो गई है तो वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। आप डॉक्टर लियो रिवेलो जी के मुंह से ही सुनेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बात शेयर कर देता हूं जिससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अभी 3 दिन पहले रात के लगभग 10, 11, 12 बज रहे थे। तबीयत मेरी अचानक ख़राब हुई कुछ इस तरह से कि जुकाम काफ़ी ज़्यादा होने लग गया, नाक बंसी हो गई, सर में दर्द सा भी हो रहा था, बुखार सा भी मुझे लग रहा था। तो अब इसका रीज़न ये था क्योंकि उससे पहले मैं दिन में काफ़ी कुछ लंबा रास्ता तय करना पड़ा था, तो जाहिर सी बात है ठंड बहुत ज़्यादा लग गई थी और ठंड का तो मौसम चल ही रहा है। अब लगभग 11-12 बज रहे थे, तो अब ऐसे में मैं कुछ सिट्रिक जूस वगैरह भी नहीं ले सकता था। मतलब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, कोई घर में कुछ चीज़ ऐसी खाने की थी भी नहीं ज़्यादा। तो मुझे लगा अब सुबह तक तो झेलना ही पड़ेगा, लेकिन अब नींद ही नहीं आ पा रही, तो बड़ा परेशान सा मैंने डॉक्टर लियो रिवेलो जी को याद किया। मैंने कि भाई कुछ हो सकता है वो अलग टाइप का चमत्कार बता दें और कुछ और सबसे सरल उपाय बता दें इस चीज़ का, क्योंकि मुझे तो बड़ा परेशानी हो रही है। मैंने व्हाट्सएप पर रिकॉर्ड किया मैसेज, मैं डॉक्टर लियो रिवेलो सर जी जो है ऐसे दिक्कत हो रही है, थोड़ा जुकाम सा ज़्यादा है। और वो आवाज़ से ही समझ भी गए थे कि जो जुकाम में मेरी आवाज़ लग भी रही थी, सर में दर्द सा है और बुखार सा आ रहा है। मैंने अपनी प्रॉब्लम बता दी। उन्होंने जस्ट 2 मैसेज टाइप किए। उन्होंने कहा एक काम करो, पानी को बॉयल करो, उसमें जिंजर यानी कि अदरक डालो और उसकी स्टीम लो और उसके बाद पानी पी करके चुपचाप सो जाओ, आपको आराम मिल जाएगा। अब चूंकि उनका इतना अनुभव है तो मैं ज़्यादा कुछ कह तो नहीं पाया उनसे, लेकिन मुझे लगा कि इतना साधारण ऐसा कहाँ हो जाएगा, क्योंकि दिक्कत उस समय ज़्यादा ही हो रही थी। फिर भी मैंने कहा कि विश्वास बहुत ज़रूरी होती है चिकित्सक के ऊपर रखना, तो मैंने ऐसा किया। मैंने एक बाउल वो लिया अपना भगोना, उसमें पानी डाला, उसमें अदरक कूट कर डाली और मतलब उसको उबाला। मैंने फिर उसकी स्टीम ली मुंह से भी और नाक से भी, और आप यकीन नहीं करेंगे, मतलब लेने के दौरान ही जुकाम में तो एकदम अंतर आने लग गया। नाक बह रही थी तो जो भी शायद कुछ गंदगी होगी वो निकलती जा रही, तो मुझे उसमें रिलीफ मिला। उसके शायद 10 मिनट भी नहीं लगे थे कि सर का दर्द, क्योंकि सर का दर्द इससे तेज़ मेरा आज तक कभी ठीक नहीं हुआ। वैसे भी और तरीके भी मैं अपनाता हूँ, लेकिन इस तरीके ने बड़ा कमाल कर दिया। सर का दर्द दूर। फिर उसके बाद मैं गर्म पानी किया और लगभग 15-20 मिनट बाद मैंने टेम्परेचर चेक किया। भाई साहब टेम्परेचर मेंटेन, मतलब उसके बाद इतनी बढ़िया नींद आई कि मुझे लगा कि यार ये वाला जो है अनुभव तो मुझे शेयर करना चाहिए ऑडियंस के साथ। तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद डॉक्टर लियो रिवेलो जी का। और यदि आप भी इस तरह की कोई समस्या पाते हैं तो ये उपाय करके देखना बड़ा ज़बरदस्त है। आइए जानते हैं पेट की सभी समस्याओं का समाधान। तो विषय यही है कि सबसे पहले तो खैर मैं मेन विषय पर चर्चा करूंगा। उससे पहले जो हमारे किसान भाइयों के बारे में हल्का सा आपका मैसेज जरूर जानना चाहूंगा, जो ठंड में दिल्ली में सड़कों पर बैठे हुए सिकुड़ रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे हमारे भारतीय किसानों के बारे में सर आप? भारतीय किसान भाइयों को मैं कहूँगा कि आपको आपके स्वास्थ्य की हमें बहुत चिंता हो रही है। आपके डिमांड सही है, लेकिन ये सरकार जो है मोदी सरकार, वो नालायक सरकार है, नामर्द सरकार है और करप्ट सरकार है। ये तो आपका सुनेगी नहीं। इसलिए मोदी को हटाओ और डॉक्टर लियो रिबेलो को प्राइम मिनिस्टर बनाओ, ये डिमांड करना चाहिए पब्लिकली। एक दिन में मैं लॉकडाउन हटाऊंगा, एक दिन में मैं ये हमारे जो भाई है किसान भाई है उनकी क्या डिमांड है, राष्ट्र डिमांड है, तो एक दिन में मैं सॉल्व करूंगा। और बाद में जो नेशनल प्रॉब्लम्स है, इंटरनेशनल प्रॉब्लम है, जैसे कोरोना का लॉकडाउन में एक दिन में हटा दूंगा। आज का जो टॉपिक है उसके ऊपर आ जाइए अभी। जी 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 जी। तो टॉपिक यही है कि गैस ब्लैटिंग जो पेट में दिक्कतें होती हैं, खासकर ठंडों के दिनों में ये देखने को बहुत लोगों को मिलता है। तो मुझे तो ख्याल है कि इसके बारे में जानकारी नहीं है, तो सबसे पहले मैं ये जानकारी चाहूंगा कि ये होती क्या है और किस वजह से उत्पन्न होती है ये गैस या ब्लोटिंग या डिस्पेसिया की समस्या। आपका टॉपिक क्या है? इरिटेबल बावल सिंड्रोम है, कोलाइटिस है, ड्यूडेनल अल्सर है, ब्लोटिंग है। ब्लोटिंग का मतलब क्या होता है? पेट फूल जाता है। किससे फूल जाता है? गैस से फूल जाता है, गैस की ज्यादा होने से। गैस को आयुर्वेद में क्या कहते हैं? वात, पित्त और कफ। मतलब वात आपके शरीर में सर्दी के दिनों में ज्यादा होता है और वो अटकता है ठंडी की वजह से, तो पेट में वगैरह दर्द होना लगता है। तो ये तो वात की बीमारी है। इसको अलग अलग इन्होंने लेबल दिए हैं। जितना कॉम्प्लिकेट करेंगे उतनी इनकी दवाइयां बेचेगी, ये उनका मकसद है। इरिटेबल बावल सिंड्रोम का मतलब है पेट में ज्यादा एसिड पैदा होता है।
ज्यादा एसिड। जी जी तो उसके कारण है, बहुत से कारण है, उस कारणों में हम नहीं जाएंगे, सीधा हम ट्रीटमेंट पे आएंगे। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम का मतलब है पेट में वात ज्यादा जम गया है, बाहर नहीं निकल रहा है नीचे के दरवाजे से और वहीं अटक पड़ा है। उसके बहुत से कारण है, जैसे कि सर्दी है, आप मिर्ची ज्यादा खाते हो जरूरत से ज्यादा, आपको गुस्सा जी ज्यादा आता है, आप करप्ट हो तो उससे परेशानी होती है माइंड को। ये करप्शन नेचर के खिलाफ जाता है तो आपका दिमाग ठीक नहीं चलता है। तो डिस्पेप्सिया जो होता है, इसका अच्छा लेबल है, उसका दूसरा नाम है इरिटेबल बाउल सिंड्रोम और तीसरा नाम है कोलाइटिस और चौथा नाम है एसिडिटी। ये चारों को जी इन्होंने इकट्ठा किया है। तो एसिड को बढ़ने मत दो, ऐसा खाना खाओ जिससे आपका एसिड जो है कम हो जाएगा। जैसे मिर्ची मत खाओ ज्यादा, नमक ज्यादा मत खाओ, नॉनवेज फूड मत खाओ ज्यादा, वेजिटेरियन बनो जितना हो सके उतना। बाकी का इसका ट्रीटमेंट मैं दे दूंगा अभी थोड़ी देर में, लेकिन पहले से जी समझा लूं कि आपको पेन होता है अपर सेंट्रल पार्ट में, यहाँ पर, यहाँ ये देखो, यहाँ पेन होने लगता है, यहाँ से पेट फिर बढ़ने लगता है। ये पेट जो है ऐसा फूलने लगता है, जैसे गर्भवती औरत हो तो फूलने लगता है। जी ओके, तो आदमी भी गर्भवती बनेंगे तो कैसे होगा, इतना गैस भर के, जी गैस का दोबारा बनते हैं और बाद में डकार देने लगते जी ऐसे ऐसे करते हैं। और आप लोग तो इतने फनी है, बोलते हैं जब तक ब्राह्मण ने डकार नहीं दिया इसका मतलब ब्राह्मण खुश नहीं है अपने खाने से। तो जब ब्राह्मण 3 डकार देता है तो बोले वाह वाह वाह, खाना कितना अच्छा था। ये तुम लोग की जो परेशानी है कि ब्राह्मण को खाना भी खिलाओ और बाद में बोलो उन्होंने डकार नहीं निकाली, 3 बार डकार निकाली तो ब्राह्मण खुश हो गया। अरे ब्राह्मण का पेट देखो ना कितना बड़ा हो गया है, डकार निकालेगा ही वो, ऑटोमेटिक है। तो ये समझ लो पहले। तो पेट में गैस होता है, पेट में दर्द होता है, पेट में एकदम आग सी लगती है, बाद में उसमें अल्सर बनते हैं, कोलाइटिस बनती है। कोलाइटिस का मतलब है क्या है, कोलन का आइटिस, आइटिस मतलब इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन मतलब वहां सूजन आना, मतलब आपके अतड़ियों में सूजन आती है। तो सूजन आती है तो पाखाना या डाइजेशन नहीं होता है, पाखाना निकलता नहीं है बराबर, तो नेचुरली गैस बनेगी। तो इसका सरल सादा उपाय है, तो आप जो खाना खाते हो, खुराक खाते हो, वो एसिड नहीं बनाना चाहिए, पचन बराबर होना चाहिए। पचन होना है तो अच्छी तरह से यहाँ चबा के खाओ, 32-34 बार चबा के जी खाओ। खाना खाते वक्त पानी मत पियो, खाना खाते वक्त डिस्कशन मत करो, खाना खाते वक्त गुस्सा मत करो, खाना खाने के पहले प्रार्थना करो। ओके, और खाना खाने के बाद में ईश्वर को धन्यवाद दो कि हमको आज का खाना मिल गया। कितने से कितने लोगों को, लाखों लोगों को खाना भी नहीं मिलता है। मैग्नेट होता है, मैग्नेट को थाली के ऊपर से ऐसे घुमाओ और थाली के नीचे से घुमाओ तो एनी इम्प्यूरिटीज इन द फूड विल बी रिमूव्ड। तो ये सादे उपाय है। और इसमें होम्योपैथी में हमारे पास बहुत से मेडिसिन है, वो मैं बाद में बताऊंगा, तो ये ध्यान में रखना। ओके, ये सारी जी सारी जी चीजें हैं। मिर्ची कम खाओ, नमकीन कम खाओ, बेसन के पदार्थ कम खाओ जो अंदर जाके चिटकते हैं, ज्यादा तली हुई चीजें मत खाओ, नॉनवेज खाना बंद करो, नॉनवेज से एसिडिटी बढ़ता है, वेजिटेरियन खाना खाने से एसिडिटी कम होती जाती है। ये गुस्सा मत करो खाना खाते हो। कुछ लोग खाना खाने बैठे और झगड़ा करते हैं, पॉलिटिक्स की बातें करते हैं, कितनी सीट हमको मिलनी चाहिए, वेस्ट बंगाल में कितनी सीट हम भाजपा को लेकर आएंगे इस बार। वो जो कोई सही हैदराबाद का एक कोई है ना एडवोकेट, क्या नाम है रॉबिन उसका, वो उसको लेकर जाएंगे, बोले मुसलमानों के वोट कम कर। ये बातें तुम खाना खाते वक्त मत करो ना। असुद्दीन ओवैसी की बात कर रहे हैं शायद। हाँ, ओवैसी की बात। ओवैसी हाँ, उसको वो लोग अभी वेस्ट बंगाल में ले जा रहे हैं ताकि मुसलमानों के वोट ममता दीदी के खत्म कर देंगे, बांटेंगे तो बीजेपी जीत के आएगी। बीजेपी तो कभी जीत के आने वाली नहीं है वेस्ट बंगाल में, कितनी भी कोशिश करो तुम। ममता दीदी, मैं उसको पहचानता हूँ, बहुत अच्छी औरत है, वो तो जीतेगी और उसको जीतना भी चाहिए।
और मुसलमान क्या उतने मूर्ख नहीं है कि असाउद्दीन ओवैसी को बीजेपी के साथ में देखकर उनको वोट देंगे, नहीं देंगे। चलो ये तो बात सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है, इंसिडेंटली कह दी। तो जी तो अभी हम इलाज की तरफ ही बढ़ते हैं, और यदि आप इसका इलाज ही बताएंगे, होम्योपैथी जो आप बताने वाले थे। इसका इलाज, इसका मैं इलाज बता रहा हूँ। पहली बात, होम्योपैथी में हमारे पास कार्बोवेज है, कार्बोवेज 200, चाइना 200, लाइकोपोडियम 200, ये 3 दवाइयां आप नोट कर लो। कार्बोवेज, चाइना, चाइना में नहीं जाना है, यहाँ इंडिया में मिलती है वो दवा, नाम उसका चाइना है, नहीं तो कुछ लोग चल पड़ेंगे। रिबेलो साहब ने बोला चाइना जाकर आओ तो कोलाइटिस ठीक हो जाएगी, ऐसा नहीं कहा है मैंने। तो लाइकोपोडियम 200, ये इसकी पोटेंसी होती है 200। आयुर्वेद में लीवर रेमेडीज है गुडुची, गिलोय, जायफल, जायफल का पत्थर पे घिस कर थोड़ा सा ऐसा चाट लेना जायफल को, तो एसिडिटी कम हो जाती, तुरंत कोलाइटिस कम हो जाता है। आइटिस मतलब इन्फ्लेमेशन। पानी गर्म पियो, जीरे का पानी पियो, जीरा का पानी पिए तो अच्छा रहेगा आपके लिए। और ये जो एसिडिटी है, और तुम लोग है ना, जैसे आपको मैंने उस दिन बताया, स्टीम लेकर गर्म पानी पीकर सो जाओ तो तुम्हारी छींक चली गई, तुम्हारा जो गला खराब हो रहा था वो चला गया, तुमको जो फीवरिशनेस लग रहा था हो गया ना, कुछ दवाई नहीं ली। तो ये तो आपने खुद बता दिया। और उस वक्त तुम्हारी हालत बहुत खराब थी, तुम तो छींक रहे थे और तुम्हारी आवाज ठीक नहीं थी, तुमको थोड़ा फीवर आ रहा था, हेडेक था, ये तुमने मुझे बता दिया। तो तुरंत मैंने बताया कुछ नहीं करना है। तो ये जो है ना, हमारे हाथ में होता है हमारा शरीर। तो पहली बात, ये सारी बीमारियों के लिए एक ही दवाई है, वो है खाना। तो ताजा छाछ पियो, ताजा छाछ, उसमें नमक ज्यादा नहीं होना चाहिए। दही खाओ, ताजा दही, फ्रिज में रखा हुआ नहीं, ताजा बनाया हुआ। अजवाइन को चबाओ। सफेद इलायची जो होती है उसके दाने चबाओ। हींग जो होता है, हींग को खाओ, मुंह में डालो। फूड में डालो हींग को। कैबेज का जूस, पत्ता गोभी जो होता है उसका जूस निकालो, रस निकालो और उसको खाओ। क्यूकम्बर की स्लाइस, क्यूकम्बर को क्या कर लेंगे, काकड़ी ऐसे काट कर पानी में डालो और वो पानी पियो और वो काकड़ी खाओ, छिलका भी मत निकालना उसके स्लाइसेस। उसके बाद में सफेद दूधी होता है, सफेद दूधी को क्या कहते हैं, सफेद दूधी कहते हैं ना। तो उसको दही में डालकर, उसके टुकड़े, सफेद दूधी के टुकड़े दही में डालकर खाओ, तो आपका एसिडिटी वगैरह सब ठीक हो जाएगा। ओके, बनाना खाओ, मतलब केले खाओ। केले 2-3 प्रकार के होते हैं। ग्रीन केला जो हर जगह अवेलेबल है, हर जगह पूरे भारत में। पीला केला सीजन में आता है, ये तो सीजनल फ्रूट होता है। और केरला में लाल केला मिलता है, ये इतना बड़ा होता है, इतना बड़ा, तो उसकी सब्जी भी बनती है। तो केले खाओ, पपीता खाओ, तरबूजा खाओ। ओके, ऐसे बहुत सी चीजें हैं हमारे ईश्वर ने दे रखी है हमें, लेकिन उसको तुम खाते नहीं हो। चले बकरा काटने के लिए सवेरे सवेरे, गाय का गोश्त लेने के लिए सवेरे सवेरे, डुक्कर का गोश्त लेने के लिए सवेरे सवेरे। बोले हर संडे को मटन होना चाहिए। किस लिए भाई? हर संडे को मटन और बियर किसने पीने को बोला है तुमको? तो ये जो बियर पीने वाले चक्रम लोग रहते हैं और गोश्त खाने वाले, उनको तो एसिडिटी होना है, ड्यूडेनल अल्सर होना ही है, कोलाइटिस होना ही है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होना ही है, पेट तो फूलना ही है। देखो, सब बियर पीने वालों का पेट कितना बड़ा होता है, उसको बोलते बियर बेली। बियर बेली मतलब बियर के पीने से पेट बड़ा होता है। तो ऐसे लोगों को थोड़ा सा परहेज रखना चाहिए, बाकी कुछ नहीं है, बाकी कुछ नहीं है। एकदम सादा जीवन जियो ना, सादा जीवन जीना है अपने को। ओके, मोदी देखो कपड़े पहनता है और पेट छिपाता है। मोदी का पेट अभी बढ़ते जा रहा है, लेकिन वो 10-10 लाख के कपड़े सिलाता है जैसे कोई फैशन परेड पे जा रहा है। देश का पैसा है, देश के पैसों से घूमता है, देश के पैसों से मजा करता है, करोड़ों रुपए लगाता है उसके सेफ्टी में। ये सब बकवास है।
तू अगर लोगों का लीडर है तो जी। तुमको किससे डर है, बताओ ना मुझे। अगर तुम लोगों के पॉपुलर लीडर हो तो डर कैसे बात की है आपको। चलो, तो मैंने कहा, मेरे बिल्कुल ख्याल से मैंने बिल्कुल। सब कुछ कह दिया है। ट्रीटमेंट बता दी, होम्योपैथी बता दी, नेचर क्योर का क्या करना है वो बता दिया। रात को सोते वक्त कॉफी नहीं पीना, रात में बैठ के दारू की जी पार्टी नहीं बनाना, और बोलना पंजाबी, कुछ पंजाबी लोग बोलते हैं अभी मुंडा मेरा लड़का मेरे कद पे हो गया है तो उसको भी पीने दो। बेटा रहा बेटे, जी आ जा बेटे, बियर पार्टी, बियर शेयर कर लेते हैं। अरे ये जी कौन सा ये है नियम है, गलत है। हरियाणा में भी मैंने देखा है ये होता है। हमारा मुंडा अभी मेरे कद से आ गया है, चलो उसको भी बैठने दो इधर दारू पीने के लिए। तो बच्चे को तुम दारू पीने की आदत लगाते हो, लत लगाते हो, इसको जी कल्चर बोलते हो तुम। ये हरियाणा कल्चर है, ये पंजाब कल्चर है, इसको कल्चर नहीं बोलते हैं। जी। ओके,